So friends, this is the second part of this training here. That is, first was related to medical microbiology, and here we are going to see about the immune system or immunity. So basic we are going to see here, and after completion of this immunity here, we can say the third part of this medical microbiology training, and that is related to the diagnostic microbiology. Okay, so different tests we are going to see here, or diagnostic test we are going to see here. So let's start with this immunity. So immunity, or we can simply, it is called as our resistance power, or the our capacity, or the our ability to fight against the particular disease causing organism, or to fight against the particular pathogen. That is simply called as the immunity or immunity power. So the definition, if we see, that is of immunity, so it is referred to as the resistance which is exhibited by the host organism towards the injury caused by the microorganisms as well as their products. So immunity ek resistance hai jo ki particular host organism ne produce kiya hai against pathogenic microorganisms or the products which are produced by that microorganism. मतलब pathogenic microorganism या फिर उन्होंने जो products, toxic products तैयार किए हैं उनके खिलाफ एक particular host ने जो resistance power develop किया है, उस resistance power को हम क्या कहते हैं? Immunity कहते हैं. And this immunity, it is of mainly two types. अगर हम इनका classification देखेंगे तो दो प्रकार की immunity है. एक है innate immunity, जिसे हम native immunity भी कह सकते हैं, या फिर that is also called as the natural immunity. Okay, जो कि inborn है, that is still from the birth. So that immunity, it is called as the innate immunity, or it is the native immunity, or it is also called as the non-specific immunity, or it is the natural immunity. Okay, so this, as I told here, this innate immunity, it is non-specific. Non-specific के मतलब तीन अलग-अलग प्रकार है. एक तो species immunity है, या फिर उसे हम species natural immunity कह सकते हैं. रेसिल इम्यूनिटी कह सकते हैं, इंडिविजुअल इम्यूनिटी भी कह सकते हैं, बिकॉज दैट इज डिफर अकॉर्डिंग टू द स्पेसीज, रेस और इंडिविजुअल. देन सेकंड वन इज हियर, दैट इज द स्पेसीज स्पेसिफिक इम्यूनिटी, और रेसिल और द इंडिविजुअल. द सेकंड टाइप जो है मेन टाइप ऑफ इम्यूनिटी, सो दैट इज कॉल्ड एज द एक्वायर्ड इम्यूनिटी, और विच इज नोन एज द एडेप्टिव इम्यूनिटी. ओके, and this acquired immunity again, or it is further divided into two types. One is active acquired immunity, which is again of two types, and that is called as the naturally acquired active immunity, or artificially acquired active immunity. Acquired immunity ka jo second type hai wo hai passive immunity, and this passive acquired immunity, it is further divided into two types. One is natural acquired passive immunity, and second one is artificial acquired passive immunity. So these are the in brief classification of that immunity. And if we see the components of that immunity here, so that is of different types. See, this is the part of innate immunity here, this one. So when that microorganisms, they are entering in the nose, for example, or in the stomach, for example, so they get trapped by the epithelial surfaces, because on epithelial surfaces there is a very fine hair like projections are present, which are called as cilia. So they trap that pathogens, or they remove that pathogens from that particular barrier, or from the source here. Then another one is here, that is the phagocytosis also. So phagocytes, phagocytosis means here, that is the engulfment of the pathogen. Simply phagocytosis hum kise kahenge, pathogen ko jab phagocytic cells ya fir phagocytes engulf karte hai, us step process ko hum kya keh sakte hai, phagocytosis keh sakte hai. So in when that particular pathogen enters in the phagocytic cell or engulf by the phagocytic cell, at that time that phagosomes present in the phagocytic cells, they combines with these cells here, then there is a that is lysosomes, then phagolysosome is formed,
और फैगोलाइसोसोम में जो लाइसोजाइम एंजाइम्स वहां पे रिलीज होते हैं या फिर कुछ अदर एंजाइम्स रिलीज होते हैं, सो दैट एंजाइम्स दे डिस्ट्रॉय दैट पर्टिकुलर पैथोजन, ओके, एंड विद द हेल्प ऑफ एंडोसाइटोसिस दैट पैथोजन इज रिमूव्ड फ्रॉम द और दैट मटेरियल इज रिमूव्ड फ्रॉम द सेल. सो दैट इज कॉल्ड एज द फैगोसाइटोसिस एंड द सेल्स विच आर इन्वॉल्व इन फैगोसाइटोसिस दैट सेल्स आर कॉल्ड एज फैगोसाइट्स और दैट सेल्स आर नोन एज फैगोसाइटिक सेल्स. Then complements are also there, which are the substances, or we can say here, are present in the blood. So that are also involved in the innate immune system or in the immunity. And these natural killer cells are also here. That is called as the NK cells or the natural killer cells. Okay. So ये इस तरह से ये जो immunity है, innate immunity, so that can be activated. So this innate immunity or natural immunity, it get activated after infection. Okay, now later on there, see, this is the time after infection here, 1, 2, 3, 4 days. So during this period, matlab infection ke baad mein hamare body mein jo immunity develop hoti hai, jise hum keh sakte hai acquired immunity. Acquired, why we are going to say that immunity as a acquired immunity, kyunki hamare body mein jo immunity develop hoti hai baad mein, okay, during life, for example, so that immunity which is developed in our body during our life, that immunity is called as the acquired immunity, or it is known as the adaptive immunity. Okay, and this adaptive immunity, when it will be developed or when it will be acquired by our body, jab hamare body mein koi pathogen enter hota hai, koi antigen enter hota hai, to us antigen ke khilaf ya fir against that particular antigen or against that particular pathogen, our body develops resistance power. So whatever that resistance power is developed by our body after the entry of that particular pathogen in our body, that immunity, that resistance power acquired during life, or it is developed during life, and that is developed after the entry of that pathogen. So इसीलिए इस प्रकार की जो immunity है कि जो कि particular pathogen हमारे body में enter होने के बाद develop होती है, उस इम्यूनिटी को हम क्या कह सकते हैं, एक्वायर्ड इम्यूनिटी कह सकते हैं, या उसे हम कहेंगे एडेप्टिव इम्यूनिटी. ओके, तो इसमें जो सेल्स इन्वॉल्व है एडेप्टिव इम्यूनिटी में, एक्वायर्ड इम्यूनिटी में, सो दैट सेल्स आर कॉल्ड एज दी बी लिम्फोसाइट्स, और सिंपली दीज आर कॉल्ड एज बी सेल्स. सो व्हाट आर दिस बी स्टैंड्स फॉर? बी स्टैंड्स फॉर बर्सा ऑफ फैब्रिसियस. सो व्हाट इज दिस बर्सा ऑफ फैब्रिसियस? एक्चुअली these B lymphocytes, these are the types of lymphocytes here, which are named according to their site of maturation. Okay, मतलब वो कहाँ पे mature हो रहे हैं, ये जो cells है lymphocytes से, अगर ये bone marrow में mature होते हैं या फिर bursa of Fabricius में mature होते हैं, तो उसे हम क्या कहेंगे? Because whatever that names are given, these are given according to the site where that lymphocytes get matured. If that lymphocytes are maturing in bone marrow, if that lymphocytes are maturing in bursa of Fabricius, okay, so then that cells are called as B lymphocytes. And generally, all types of blood cells, these are formed in bone marrow by the process called as hematopoiesis. उस process को हम क्या नाम देंगे? Hematopoiesis नाम देंगे, जो कि that is the site of formation of all types of blood cells. लेकिन कुछ सेल्स जो है कि जिनका फॉर्मेशन बोन मैरो में होता है एंड मैचुरेशन भी वहां पे बोन मैरो में होता है, तो उस पर्टिकुलर सेल्स को हम क्या कहेंगे? बी लिम्फोसाइट्स कहेंगे, या सिंपली दीज आर कॉल्ड एज दी बी सेल्स. सो दीज बी सेल्स, दीज आर दी टाइप्स ऑफ लिम्फोसाइट्स. ओके, सी दिस इज द लिम्फोसाइट्स हियर, एंड व्हाट आर दीज वाई स्ट्रक्चर्स यू आर ऑब्जर्विंग हियर? दैट वाई स्ट्रक्चर्स आर कॉल्ड एज दी एंटीबॉडीज. So these antibodies are expressed on the surface of B lymphocytes. So when particular antigens enters in our body, particular pathogens enters in our body, so that particular pathogens get bind to the, or that antigen, it is recognized by the B lymphocytes. Okay, and when that antigen recognizes when that B lymphocytes recognizes that antigen as a foreign material, then that B cells first get differentiated into, or get converted into, special type of cells
विच आर कॉल्ड एज प्लाज्मा सेल्स. तो इसे हम क्या क्या कहेंगे, प्लाज्मा सेल्स कहेंगे. एंड लेटर ऑन दीज प्लाज्मा सेल्स प्रोड्यूसेस द एंटीबॉडीज. सो व्हाट एवर दीज वाई शेप स्ट्रक्चर्स आर हियर, दीज आर कॉल्ड एज एंटीबॉडीज. एंड नाउ दीज एंटीबॉडीज, दीज आर स्पेसिफिक टू दिस टाइप ऑफ एंटीजेंस हियर. ओके, सो दीज एंटीबॉडीज दे रिकॉग्नाइजेस दैट एंटीजेंस हियर एंड दे गेट बाइंड टू दैट एंटीजेंस और पैथोजेंस एंड दे किल्ड दैट पैथोजेन, दे डिस्ट्रॉय दैट एंटीजेंस और दे न्यूट्रलाइजेस दैट एंटीजेंस. तो इस तरह की जो इम्यूनिटी होती है, सो व्हाट एवर दिस इम्यूनिटी इज डेवलप हियर, दैट इज बाय द फॉर्मेशन ऑफ दिस एंटीबॉडीज बाय प्लाज्मा सेल्स विच आर प्रोड्यूस्ड फ्रॉम द बी सेल्स. ओके, सो दिस टाइप ऑफ इम्यूनिटी इट इज कॉल्ड एज एंटीबॉडी मेडिएटेड इम्यूनिटी. तो ये एक प्रकार की एडेप्टिव इम्यूनिटी है, ये एक प्रकार की एक्वायर्ड इम्यूनिटी है. लेकिन ये जो रेजिस्टेंस पावर हमारे बॉडी में डेवलप हो रहा है, ये एंटीबॉडीज की वजह से डेवलप हो रहा है, इसीलिए हम इस इम्यूनिटी को क्या कहेंगे, एंटीबॉडी मेडिएटेड इम्यूनिटी. ओके, उसके बाद जो दूसरे प्रकार के जो लिम्फोसाइट्स है हमारे बॉडी में, दीज आर कॉल्ड एज टी लिम्फोसाइट्स, टी लिम्फोसाइट्स, और सिंपली दीज आर कॉल्ड एज टी सेल्स. अगेन जैसे मैंने पहले बताया था कि ये जो लिम्फोसाइट्स का नाम हमने दिया है, बी लिम्फोसाइट्स, टी लिम्फोसाइट्स, ये कौन से बेसिस पे दिया है कि इनका मैच्यूरेशन कहाँ पे हो रहा है. फॉर्मेशन तो बोन मैरो में ही होता है, लेकिन वहां से ये सेल्स कई और जगह पे जाती है और उनका वहां पे मैच्यूरेशन होता है. तो अगर पर्टिकुलर लिम्फोसाइट्स का मैच्यूरेशन थाइमस ग्लैंड में होता है, तो उस टाइप ऑफ लिम्फोसाइट्स को हम क्या कहेंगे, टी लिम्फोसाइट्स कहेंगे, या उसे हम टी सेल्स कहेंगे. बी लिम्फोसाइट्स का फॉर्मेशन जो हुआ है बोन मैरो में हुआ है, टी लिम्फोसाइट्स का फॉर्मेशन भी बोन मैरो में हुआ है, बी लिम्फोसाइट्स का मैच्यूरेशन बोन मैरो में ही हुआ है, इसीलिए हमने उन्हें कहा, क्या कहा है, बी लिम्फोसाइट्स कहा है, बी सेल्स कहा है. टी लिम्फोसाइट्स का मैच्यूरेशन जो होता है वो थाइमस में होता है, थाइमस ग्लैंड में होता है. तो इसीलिए दिस टी लिम्फोसाइट्स विच आर मैच्योर्ड इन द थाइमस ग्लैंड्स, दीज आर कॉल्ड एज टी लिम्फोसाइट्स और टी सेल्स हियर. एंड यहां पे जैसे मैंने बताया कि दिस बी सेल्स दे कैन डायरेक्टली रिकॉग्नाइज दैट एंटीजेंस. ओके, लेकिन टी सेल का वैसे नहीं होता. टी सेल्स को ऐसे कुछ दूसरे सेल्स चाहिए कि जिन्होंने उस पर्टिकुलर एंटीजन को प्रेजेंट करना चाहिए. मतलब बी सेल्स डायरेक्टली रिकॉग्नाइज कर सकते हैं, उन्हें कोई दूसरे सेल की जरूरत नहीं है कि चलो भाई आप मुझे पहले बोल दीजिए कि ये एंटीजन है, अभी इसके खिलाफ तो एंटीबॉडी तैयार कर. ये ऐसे बी सेल्स को जरूरत नहीं है. लेकिन टी सेल्स को क्या करना पड़ता है कि बाय द ओन वे दैट टी सेल्स कैनॉट रिकॉग्नाइज दैट एंटीजेंस और दैट पैथोजेंस विच आर एंटर इन आवर बॉडी. तो टी सेल्स एंटीजेंस को रिकॉग्नाइज करते हैं, लेकिन कब, दूसरे पर्टिकुलर सेल ने उन्हें बोलना चाहिए टी सेल्स को कि भाई ये एंटीजन बॉडी में एंटर हो गया, अभी इसके खिलाफ तू काम कर, इसके खिलाफ तू रेजिस्टेंस पावर डेवलप कर. तो जो सेल्स ये काम करते हैं, मतलब टी सेल्स को बोलते हैं कि भाई ये एंटीजन अभी बॉडी में एंटर हो गया, चलो शुरू हो जाओ, तो उस पर्टिकुलर सेल्स को हम क्या कह सकते हैं, एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल्स. ओके, सो दैट सेल्स आर कॉल्ड एज एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल्स बिकॉज दीज सेल्स दे आर प्रेजेंटिंग दैट एंटीजेंस टू द टी सेल्स हियर. तो उसके बाद ये एंटीजन एंटीबॉडी रिएक्शन यहाँ पे होती है. मतलब इस तरह से दैट एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल्स दे प्रेजेंट दैट एंटीजन टू द टी सेल्स. और उसके बाद यहाँ पे अलग अलग प्रकार के सेल्स यहाँ पे तैयार होते हैं. टी हेल्पर सेल्स तैयार होते हैं, टी एच जिसे हम कह सकेंगे, टी एच स्टैंड फॉर द टी हेल्पर सेल्स. सो दैट टी हेल्पर सेल्स दे हेल्प्स टू बी सेल्स टू प्रोड्यूस द एंटीबॉडीज. देन टी साइटोटॉक्सिक सेल्स आर ऑल्सो फॉर्म. सो वॉट आर दिस टी साइटोटॉक्सिक सेल्स, एज द नेम सजेस्ट हियर, दीज सेल्स आर टॉक्सिक टू द सेल्स. ओके, that may be the tumor cells or other damaged cells or infected cells here. So that's why these are called as the T cytotoxic cells. तीसरे प्रकार के जो cells होते हैं, T cells जो after exposure to antigen form होते हैं, these are called as the T suppressor cells. Suppressor, as the name suggests, these T suppressor cells suppresses the immunity against own antigen. Okay? और इस तरह से बाद में ये effector T cells form होते हैं, जो कि एक्चुअली इन्वॉल्व इन द मैकेनिज्म ऑफ किलिंग ऑफ दैट पैथोजन और न्यूट्रलाइजिंग दैट
पैथोजन। तो इस तरह से ये जो रेजिस्टेंस पावर यहाँ पे डेवलप हो रहा है, जैसे हमने यहाँ पे जो रेजिस्टेंस पावर हमारे बॉडी में एंटीबॉडी की वजह से होता है, उन्हें हमने कहा है एंटीबॉडी मेडिएटेड इम्यूनिटी। और जो इम्यूनिटी, जो रेजिस्टेंस पावर हमारे बॉडी में टी सेल्स की वजह से होता है, सो दैट इम्यूनिटी इज कॉल्ड एज टी सेल मेडिएटेड इम्यूनिटी, और उसे हम कहेंगे सेल मेडिएटेड इम्यूनिटी। दिस इज कॉल्ड एज द एंटीबॉडी मेडिएटेड इम्यूनिटी। ओके, तो इस तरह से ये जो भी रेजिस्टेंस पावर हमारे बॉडी में डेवलप होता है, चाहे वो बी लिम्फोसाइट्स की वजह से हो, चाहे वो टी लिम्फोसाइट्स की वजह से हो, तो दिस टाइप ऑफ इम्यूनिटी इट इज डेवलप ड्यूरिंग आवर लाइफ टाइम और आफ्टर गेटिंग एक्सपोज टू द पैथोजन और टू द एंटीजीन। इसका मतलब है कि ये इम्यूनिटी हमारे बॉडी में नेचुरली प्रेजेंट नहीं थी, ये बाद में हमने गेन कर दी है जब कोई पैथोजन हमारे बॉडी में एंटर होता है। तो इस टाइप की जो इम्यूनिटी है उसे हम कहेंगे एडेप्टिव इम्यूनिटी या उसे हम कहेंगे एक्वायर्ड इम्यूनिटी। ओके, तो और ये जो इम्यूनिटी होती है इस तरह से डेवलप हो जाती है, मतलब फर्स्ट डे, सेकंड डे, थर्ड डे आफ्टर इन्फेक्शन, तो दैट इज कॉल्ड एज द एक्वायर्ड इम्यूनिटी और इट इज नोन एज द एडेप्टिव इम्यूनिटी। तो ये हो गई मतलब एक डायग्राम ये। नाउ द नेक्स्ट पॉइंट वी विल सी, जैसे पहले स्लाइड में मैंने बताया था कि ये जो इम्यूनिटी है ये मेनली टू प्रकार की है, एक है इननेट इम्यूनिटी और सेकंड है एक्वायर्ड इम्यूनिटी। तो थोड़ा डिटेल में हम देखेंगे दैट इज अबाउट इननेट इम्यूनिटी के बारे में, और जिसे हम कहेंगे नेचुरल इम्यूनिटी और दैट इज ऑल्सो कॉल्ड एज दी नेटिव इम्यूनिटी। ओके, सो सी दिस इज दैट इम्यूनिटी, इट इज ऑल्सो कॉल्ड एज दी नेटिव इम्यूनिटी और इट इज द नेचुरल इम्यूनिटी। एंड द रेजिस्टेंस विच इज और द रेजिस्टेंस पावर विच इज डेवलप ड्यू टू नेटिव इम्यूनिटी और विच इज डेवलप ड्यू टू नेचुरल इम्यूनिटी टू इन्फेक्शंस बाय दैट पर्टिकुलर इंडिविजुअल, इट इज बाय वर्च्यू ऑफ हीज और जेनेटिक और द कॉन्स्टिट्यूशनल मेकअप। मतलब ये नेचुरल इम्यूनिटी है, जिसे हम नेटिव इम्यूनिटी भी कह सकते हैं और जिसे हम इननेट इम्यूनिटी भी कहते हैं और जिसे हम इनबॉर्न इम्यूनिटी भी कहते हैं। ओके, तो ये जो रेजिस्टेंस पावर हमारे बॉडी में होता है, ये हमारे बॉडी में या फिर हमारे सेल्स में जो भी जेनेटिक मटेरियल है या फिर जो कॉन्स्टिट्यूशनल मेकअप है, जेनेटिक मेकअप है, दैट जेनेटिक मेकअप इट इज एक्चुअली रिस्पॉन्सिबल फॉर द डेवलपमेंट ऑफ नेटिव इम्यूनिटी और फॉर द डेवलपमेंट ऑफ नेचुरल इम्यूनिटी। क्योंकि इस प्रकार की इम्यूनिटी डेवलप करने के लिए हमारे बॉडी में जीन्स ऑलरेडी प्रेजेंट है, एंड वो जीन्स हमारे बॉडी में प्रेजेंट होने की वजह से इस प्रकार की नेचुरल इम्यूनिटी हमारे बॉडी में आती है। क्योंकि हम हमारे बॉडी में जो भी नेचुरल है वो दैट इज बिकॉज ऑफ आवर जेनेटिक मेकअप और दैट इज बिकॉज ऑफ आवर जीन्स। ओके, एंड इट इज नॉट अफेक्टेड बाय प्रियर कॉन्टेक्ट विद द माइक्रो ऑर्गेनिजम्स और द इम्यूनाइजेशन। मतलब अगर कुछ कॉन्टेक्ट भी होता है माइक्रो ऑर्गेनिज्म के बाद, तो जनरल जो इम्यूनिटी हमारे बॉडी में नेचुरल इम्यूनिटी उस पर्टिकुलर ऑर्गेनिज्म के खिलाफ, वो तो वहां पे काम करेगी। ओके, और यही नेचुरल इम्यूनिटी फिर अलग अलग टाइप में वहां पे उसे क्लासिफाइड किया गया है, जैसे कि स्पेसिफिक। स्पेसिफिक का मतलब क्या है कि दैट पर्टिकुलर इम्यूनिटी इट इज स्पेसिफिक टू द पर्टिकुलर पैथोजन। ओके, नॉन स्पेसिफिक का मतलब है कि व्हेन इट इंडिकेट्स डिग्री ऑफ रेजिस्टेंस टू द इन्फेक्शंस इन जनरल, मतलब पर्टिकुलर इन्फेक्शन के अगेंस्ट जो भी एक लिमिट तक यहाँ पे रेजिस्टेंस डेवलप होता है तो उसे हम कहेंगे नॉन स्पेसिफिक। एट द सेम टाइम दिस इम्यूनिटी फर्दर डिवाइडेड इंटू थ्री डिफरेंट टाइप्स, इननेट इम्यूनिटी या फिर जो नेचुरल इम्यूनिटी है, ये और एक क्राइटेरिया से हम क्लासिफाई कर सकते हैं इंडिविजुअल लेवल पे, या फिर अलग अलग टाइप में, जिसे हम कहेंगे स्पेसीज इम्यूनिटी, उसके बाद है सेकंड टाइप रेसियल इम्यूनिटी, उसके बाद है इंडिविजुअल इम्यूनिटी। अभी जो नेम आपको दिख रहे हैं यहाँ पे टाइप्स ऑफ इननेट इम्यूनिटी के, तो उसके अकॉर्डिंगली यहाँ पे इनका क्लासिफिकेशन है। जैसे कि स्पेसीज इम्यूनिटी हम कैसे कहेंगे कि दैट एंटायर ह्यूमन स्पेसीज इट इज रेजिस्टेंस टू द प्लांट पैथोजन। मतलब ऐसा कुछ नहीं कि ये जो ह्यूमन स्पेसीज है, ये ऑल द ह्यूमन स्पेसीज दे हैव वन टाइप ऑफ स्पेशल इम्यूनिटी दैट इज, एंड बिकॉज ऑफ दैट इम्यूनिटी दैट ह्यूमंस दे बिकम रेजिस्टेंट टू द पैथोजन्स विच कॉजेज द डिसीजेस इन प्लांट। मतलब ऐसा कभी नहीं होता कि चलो ये एक डिसीज प्लांट में हुआ है और वही डिसीज वहां पे ह्यूमन बीइंग में हो रहा है। ओके, तो ये क्योंकि प्लांट स्पेसीज
इट इज द वन टाइप ऑफ स्पीसीज अगर हम कंसिडर करेंगे, और एनिमल स्पीसीज और द ह्यूमन स्पीसीज. ओके, तो मतलब ये स्पीसीज रिलेटेड इम्यूनिटी है, तो इसीलिए हम इसे क्या कहेंगे, स्पीसीज इम्यूनिटी कहेंगे. ओके, दूसरी जो टाइप है रेसियल इम्यूनिटी, मतलब रेसेस में कि पर्टिकुलर इम्यूनिटी जो है वो पर्टिकुलर रेसेस में वहां पे प्रेजेंट होती है, एंड दैट सेम इम्यूनिटी इट इज नॉट प्रेजेंट इन द अनदर रेसेस ऑफ दैट पर्टिकुलर एनिमल. फॉर एग्जाम्पल, जैसे कि एग्जाम्पल मैं यहाँ पे बता रहा हूं कि निग्रोइड पीपल्स, निग्रो पीपल्स वी कैन सी हियर इन द यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका, दे आर मोर प्रोन टू द टीबी. दैट मीन्स दे आर ससेप्टेबल टू द टीबी एज कंपेयर टू द कजिन, दैट इज कस्टियन स्पेसीज. तो इस तरह से ये रेजिस्टेंस, मतलब इन लोगों में रेजिस्टेंस पावर टीबी के खिलाफ नेचुरली प्रेजेंट है, एंड दैट इज बिकॉज ऑफ द जेनेटिक मेकअप. ओके, क्योंकि उनके बॉडी में वैसे कुछ जीन्स है जिसकी वजह से ये दे बिकम रेजिस्टेंट टू द टीबी. ओके, वही जीन्स या फिर वही जेनेटिक मेकअप निग्रो के लोगों में नहीं है, एंड दैट्स व्हाई दे बिकम मोर ससेप्टेबल टू द ट्यूबरक्लोसिस और टू द टीबी. उसके बाद है इंडिविजुअल इम्यूनिटी. सो व्हाट इज दिस इंडिविजुअल इम्यूनिटी, इट इज इविडेंट फ्रॉम द स्टडीज ऑन ट्विन्स. So there is a similar degree of resistance or susceptibility to the TB or to the leprosy. मतलब ये जो immunity है natural immunity है, फिर भी उसे हम individual immunity कह सकते हैं. Why? क्योंकि हमारे, अगर एक example में simple example आपको देता हूँ कि particular class में अगर कुछ लोग for example common cold से suffered है, तो ऐसा नहीं होता कि class में का हर person, हर children या फिर particular student All are suffering from the common cold. कुछ लोगों में common cold जल्दी हो जाता है, कुछ लोगों में मतलब वो resistance हो जाते हैं. इसका मतलब है कि जो immunity है common cold के लिए, जो resistance है common cold के लिए, that is differ according to the individual human being here. Okay? या फिर swine, अभी हम मतलब COVID का भी देखते हैं कि particular अगर कुछ एकाधे घर में अगर होता है, तो ऐसा नहीं होता कि सबके सब, कभी कभी होता है, अभी तो मतलब होता है ज्यादा, लेकिन लास्ट ईयर में या फिर अभी भी एक को हुआ, इसका मतलब ये नहीं कि सभी को हो रहा है करके, हो रहा है मतलब अगर ज्यादा एक्सपोजर होता है, ज्यादा कॉन्टेक्ट वहां पे होता है इन्फेक्टेड पर्सन और नॉन इन्फेक्टेड में घर में, तो पॉसिबिलिटी है कि सब लोग वहां पे इन्फेक्ट हो जाते हैं. लेकिन देयर इज अ इंडिविजुअल इम्यूनिटी इज ऑल्सो देयर, एंड दैट फंक्शंस इन मेनी डिसीजेस. ओके, तो ये हो गए innate immunity के बारे में. Now, next point जो है factors influencing the level of innate immunity. अभी ऐसे कौन से factors है कि जो innate immunity पे affect करते हैं या फिर उन पे या फिर effect करती. एक तो है age, that is a very important factor. And we know that अगर हम immunity और resistance power अगर हम compare करेंगे adults का, चिल्ड्रेंस का या फिर किड्स का एंड ओल्ड पर्सन का, तो हमें डेफिनेटली मालूम है कि जो एडल्ट्स होते हैं उनमें रेजिस्टेंस पावर अच्छी तरह से होता है, चिल्ड्रेंस में किड्स में रेजिस्टेंस पावर उनका अभी तक डेवलप नहीं होता है, और जो ओल्ड पर्सन है, एज पर्सन है, दे हैव द डिक्रीजिंग रेजिस्टेंस पावर. तो एज इट इज अ वेरी इंपॉर्टेंट फैक्टर, सो इन विच दैट रेजिस्टेंस पावर और द नेचुरल इम्यूनिटी कैन बी डिफर, और दैट एज कैन अफेक्ट द natural immunity or the innate immunity. So that very old or very young persons or that kids, they are more susceptible to the infectious diseases as compared to the adult. Okay, then example yahan pe diya hai ki hepatitis B virus infection, it is asymptomatic in newborn as it lacks the developed immune mechanism to express the disease also. Then another factor jo hai hormones, for example endocrine disorders are there, that is diabetes mellitus, then hypothyroidism as well as adrenal dysfunctions are there, and if there is a deficiency of these hormones or like that, or so these diseases, they will occur in that particular persons, and those persons who are suffering from these diseases, they become more susceptible to the infection. मतलब ऐसे कुछ लोगों में डिसीजेस है तो उनका रेजिस्टेंस पावर वहां पे कम होता है, इम्यूनिटी कम होती है,
जिसकी वजह से दे बिकम मोर ससेप्टिबल टू द इन्फेक्शन. देन इंक्रीज कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स हार्मोन्स, सो देर इज अ डिक्रीज्ड एंटी इन्फ्लामेटरी इफेक्ट. अनदर फैक्टर इज यर न्यूट्रिशन, क्योंकि डाइट्स पे भी डिपेंड है कि हम कौन से प्रकार का डाइट वहां पे लेते हैं, तो उसके अकॉर्डिंगली हमारी इम्यूनिटी वहां पे बनती है. ओके, अगर हम स्नैक्स खा रहे, अगर हम चिप्स खा रहे बराबर, तो रेजिस्टेंस पावर तो हमारे बॉडी में डेवलप नहीं होगा. वही जगह पे अगर हम कुछ न्यूट्रिएंट्स अच्छी तरह से खाते हैं, चाहे वो ग्रीन वेजिटेबल्स हो और वाट एवर दैट, सो मिल्क हो, तो रेजिस्टेंस पावर विल बी गुड एर दैट पर्सन और दैट एडल्ट, दे हैव मोर रेजिस्टेंस पावर. ओके, नेक्स्ट पॉइंट इज जो है यहाँ पे लाइन ऑफ डिफेंस. मतलब लाइन ऑफ डिफेंस का मतलब यहाँ पे कि हमारे बॉडी की ऐसी कौन सी मैकेनिज्म है, जैसे कि अगर कोई कंट्री होती है तो कोई दूसरी कंट्री वाला जब कोई अटैक करता है तो पहले वहां पे कौन होते हैं, तो बॉर्डर लाइन पे हमारे सोल्जर्स होते हैं, हमारे मिलिट्री वहां पे होती है कि अगर कोई एनिमी बाहर से पर्टिकुलर कंट्री पे अटैक कर रहा है तो पहले जो फेस करने वाले हैं वो कौन है, वो मिलिट्री वाले हैं, वो सोल्जर्स है. तो ये जो लोग है, मिलिट्री वाले जो लोग है, सोल्जर्स जो है, ये हो गए हमारे कंट्री के लिए, हमारे लिए फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस. क्योंकि पहले कौन एक्सपोज हो रहे, पहले कौन फाइट कर रहे हैं, तो ये सोल्जर्स कर रहे हैं, ये मिलिट्री वाले लोग कर रहे हैं. ओके, सो दैट्स व्हाई दैट इज द फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस फॉर आवर कंट्री. ओके, तो इसी तरह से हमारे बॉडी में भी कुछ ऐसे पार्ट है, कुछ ऐसे स्ट्रक्चर्स है जो कि फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस एक्ट होते हैं. फॉर एग्जाम्पल आवर स्किन विच शुड बी इंटैक्ट स्किन एज वेल एज म्यूकस मेम्ब्रेन, दे प्रिवेंट द एंट्री ऑफ माइक्रो ऑर्गेनिजम्स. ओके, मतलब अगर बैक्टीरिया हमारे स्किन पे तो होती है, पैथोजेंस भी होते हैं, नॉन पैथोजेंस भी होते हैं, लेकिन ऐसा नहीं होता कि वो पर्टिकुलर पैथोजेंस हमारे बॉडी में एंटर हो रहे हैं. दे आर नॉट एंटरिंग इन आवर बॉडी दो दे आर प्रेजेंट ऑन आवर स्किन. सो व्हाई दे आर नॉट एंटरिंग, बिकॉज आवर स्किन इट प्लेज द वेरी इंपॉर्टेंट रोल टू प्रिवेंट द एंट्री ऑफ दिस पैथोजेंस इन साइड द स्किन. बिकॉज स्किन इट इज मेड अप ऑफ वेरी टफ प्रोटीन, and that protein is called as the keratin protein. So this keratin, it is a tough protein. There are so many disulfide bridges are there, and presence of many disulfide bridges that makes that particular protein as a tough protein, or it is a structurally tough. And bacteria, they cannot break that or cannot degrade that proteins, and that's why they cannot enter in our skin or in our body, though they are present on the skin. But if that skin is damaged, if that skin is injured, then through that injury, that pathogen can enter inside our skin and it causes the infection or it causes the disease. Okay, so that's why the first part of our body which is facing to the pathogen, that is our enemy, so that is nothing but the skin, and that's why skin is called as the first line of defense. Then mucus is also there, that is present in nose, in mouth, like that here. So that mucous membrane, as I told in previous slides, they have the very small, very fine hair-like projections, which are called as cilia. So they traps that pathogens and they remove the pathogens here. Okay, so that's why this skin and the mucous membrane, they prevent the entry of microorganisms. And these are the structures which first face to that enemies or to that pathogens. And that's why these are called as the first line of defense. Okay, then another one is the second line of defense. So suppose particular pathogens, they crack or generally they cross the barrier, that may be of skin, that may be of mucous membrane. So that is not the meaning of that particular pathogens once cross that skin barrier or that mucus, now they can able to cause the disease. That is not the case, because there are some other parts or structures are present, and that then they can fight with these pathogens. जैसे आप पिक्चर में देखते हो कि चलो 10-12 पहले जो एक मेन विलन होता है 10-12 को बेचता है, वो जो हीरो होता है उस सबको मार देता है, फिर दूसरे 10-12 लोगों को वो बेचता है विलन. तो इसी तरह से मतलब एक पैथोजन हमारे बॉडी में अगर उन्होंने फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस क्रॉस भी कर दी,
या फिर उन पे डोमिनेट हो गए, तो ऐसा नहीं कि वो पैथोजन सक्सेस हो गए, तो बाद में फिर हमारे बॉडी में और सेकंड लाइन ऑफ डिफेंस है, सो दैट सेकंड लाइन ऑफ डिफेंस फाइट्स विद दिस पैथोजेंस। और ये जो कंपोनेंट्स है सेकंड लाइन ऑफ डिफेंस के, वो है एंटी माइक्रोबियल प्रोटीन्स। सो इफ दैट पैथोजेंस दे क्रॉस द फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस, देन इन आवर बॉडी देयर इज अ अनदर रेजिस्टेंस मैकेनिज्म इज देयर, और दैट इम्यूनिटी मैकेनिज्म इज देयर, एंड दैट इज कॉल्ड एज द सेकंड लाइन ऑफ डिफेंस। सो दिस सेकंड लाइन ऑफ डिफेंस नाउ वर्क स्टार्ट देयर वर्क, एंड दैट इंक्लूड्स द डिफरेंट टाइप्स ऑफ एंटी माइक्रोबियल प्रोटीन्स, फैगोसाइटिक सेल्स एज वेल एज द अदर इम्यून सेल्स हियर। सो द नेक्स्ट पॉइंट वी आर गोइंग टू सी हियर, दैट इज अबाउट द मैकेनिज्म ऑफ इननेट इम्यूनिटी। ओके, सो नाउ वी नो दैट, सो व्हाट एवर दैट इननेट इम्यूनिटी इज हियर और नेचुरल इम्यूनिटी इज हियर, एंड दैट इम्यूनिटी फंक्शंस अगेंस्ट द पर्टिकुलर पैथोजन। ओके, सो दैट दिस नेचुरल इम्यूनिटी किल्स दैट पैथोजन एंड प्रोटेक्ट्स आवर बॉडी फ्रॉम द डिफरेंट टाइप्स ऑफ डिसीजेस। बट हाउ दिस इननेट इम्यूनिटी और नेचुरल इम्यूनिटी प्रोटेक्टिंग अस फ्रॉम दिस डिफरेंट पैथोजेंस? सो देर इज अ डिफरेंट टाइप्स ऑफ स्ट्रक्चर्स इन्वॉल्व इन दिस इनबॉर्न इम्यूनिटी और इन दिस नेचुरल इम्यूनिटी, एंड दैट इंक्लूड्स द एपिथेलियल सर्फेसेस, देन एंटी माइक्रोबियल सब्सटेंसेस प्रेजेंट इन द ब्लड एज वेल एज टिश्यूज, देन माइक्रोबियल एंटागोनिज्म, और यू कैन सी यर कॉम्पिटिशन, देन दी सेलुलर फैक्टर्स विच आर प्रेजेंट इन द इम्यूनिटी, देन इन्फ्लामेशन इज ऑल्सो देयर, दैट इज द वन टाइप ऑफ आवर रिस्पॉन्स बाय आवर बॉडी, दैट इज द इन्फ्लामेशन, दैट फ्यूअर इज ऑल्सो वन टाइप ऑफ रिस्पॉन्स ऑफ आवर बॉडी अगेंस्ट द पर्टिकुलर पैथोजन, एंड एक्यूट फेस प्रोटीन्स। सो दीज आर द डिफरेंट टाइप्स ऑफ फैक्टर्स विच आर इन्वॉल्व इन दी इननेट इम्यूनिटी और दी नेचुरल इम्यूनिटी। सो वन बाय वन वी आर गोइंग टू सी हियर, दैट इज फॉर एग्जाम्पल द फर्स्ट वन इज हियर इपिथेलियल सर्फेसेस। सो दैट फर्स्ट दिस इपिथेलियल सर्फेसेस दे कैन एक्ट एज अ फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस, दैट इज दे एक्ट एज अ मैकेनिकल बैरियर, दैट दे डज नॉट अलाउ द एंट्री ऑफ दिस पैथोजेंस इन द बॉडी और इन द स्किन, एंड आउट ऑफ दैट वन ऑफ दैट सर्फेसेस इज हियर, दैट इज कॉल्ड एज दी स्किन और हेल्दी स्किन विच हैज दी बैक्टीरियोसाइडल प्रॉपर्टी। बैक्टीरियोसाइडल इन द सेंस दे कैन किल्स द माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हियर, एंड द मेन बैक्टीरियोसाइडल प्रॉपर्टीज विच आर हैविंग इन आवर स्किन और दे आर जनरली विच डज नॉट अलाउ दी ग्रोथ ऑफ माइक्रो ऑर्गेनिजम्स, दैट इज नथिंग बट दी हाई कॉन्सेंट्रेशन ऑफ सॉल्ट विच इज सिक्रेटेड बाय और विच इज प्रेजेंट इन दी स्वेट, सिक्रेटेड बाय स्वेट ग्लैंड्स। ओके, तो ये स्वेट जो होता है, मतलब दैट कंसिस्ट ऑफ द हाई सॉल्ट कॉन्सेंट्रेशन, एंड बिकॉज ऑफ हैविंग दिस हाई सॉल्ट कॉन्सेंट्रेशन दैट बैक्टीरिया कैन नॉट ग्रो। अनदर वन इज दिस सीबेसियस सिक्रेशन, दैट इज ऑयली सिक्रेशन वी कैन सी हियर, बिकॉज अप टू सर्टन लिमिट आवर स्किन इज ऑयली इन नेचर, एंड दिस सीबम विच इज ऑयली सिक्रेशन, दैट सीबम इट इज सिक्रेटेड बाय दिस सीबेसियस ग्लैंड्स। सो दिस सीबम इट इज ऑल्सो एज द एंटी माइक्रोबियल प्रॉपर्टीज, एंड दैट्स वाई सीबम सिक्रेशन दैट कैन बी एक्ट एज अ प्रोटेक्टिव बैरियर टू प्रिवेंट द ग्रोथ ऑफ दैट माइक्रो ऑर्गेनिजम्स। देन लॉन्ग चेन फैटी एसिड्स, देन दैट सोप्स ऑल्सो, बट एक्चुअली फैटी एसिड्स दे आर मेन दैट कैन बी एक्ट एज अ और विच कैन इम्प्रूव द इम्यूनिटी हियर। तो ये हो गया एक बैरियर, मैकेनिकल बैरियर हम जिसे कहेंगे। सेकंड जो है वो है रेस्पिरेटरी म्यूकोसल मेम्ब्रेन। ओके, दैट इज ऑल्सो द इननेट लाइन और इननेट मैकेनिज्म, एंड दिस म्यूकस मेम्ब्रेन और म्यूकोसा इट इज प्रेजेंट इन द डिफरेंट पार्ट्स ऑफ आवर बॉडी हियर, फॉर एग्जाम्पल इन द नोज, देन दैट म्यूकस लाइनिंग इन द रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट हियर। सो दिस म्यूकस मेम्ब्रेन दे कंसिस्ट ऑफ द हेयर लाइक वेरी फाइन हेयर लाइक प्रोजेक्शंस विच आर कॉल्ड एज द सिलिया। ओके, एंड दे प्रिवेंट्स द एंट्री ऑफ दैट पैथोजेंस इन द बॉडी और इन द पर्टिकुलर रीजन हियर। फॉर एग्जाम्पल नोज, इफ यू सी, सो दैट हैज द म्यूकस मेम्ब्रेन, एंड द म्यूकस मेम्ब्रेन प्रेजेंट इन द नोज दैट प्रिवेंट्स द एंट्री ऑफ माइक्रो ऑर्गेनिजम्स एज वेल एज डस्ट पार्टिकल्स। एट द सेम टाइम द हेयर्स विच आर प्रेजेंट इन आवर नोज दैट ऑल्सो प्लेज द इम्पॉर्टेंट रोल इन द ट्रैपिंग ऑफ दैट डस्ट पार्टिकल्स। ओके, एंड दैट्स वाई द पैथोजेंस विच आर अडहेर टू द डस्ट पार्टिकल्स दे कैनॉट बी एंटर इन आवर रेस्पिरेटरी सिस्टम।
then mucous lining of the nose, they swept back to the pharynx. Okay, मतलब pharynx में वो opposite हो जाएगा पूरा यहाँ पे, तो इस तरह से ये mucus lining work करती है. Then mucopolysaccharides, so they sticks the microorganisms to the lining. Though that is present in our nose, then pulmonary alveoli, that is in the lungs, which has the phagocytic cells, and that phagocytic cells plays the important role in the phagocytosis or that engulfment of that particular pathogen. Then in case of mouth, that is also the part of that epithelial surfaces here, the secretion of saliva by the salivary glands inhibit, or it has the inhibitory effect on the microorganisms. Then digestive juices including acid, or that is high acidity of the stomach. So these are the related to the digestive system here. Then in case of conjunctiva, that is related to the eyes. So the flushing action of the lacrimal secretion, that is nothing but the tears. Okay, lacrimal glands, we can say it as a lacrimal glands which are present in our eyes, and the main secretion of that lacrimal glands, it is called as the tears here. So that consists of the antimicrobial substances, for example, and that is one of the important is here lysozyme enzyme. Then thermolabile as well as low molecular weight components or basic proteins are there, and that can inhibit the growth of microorganisms, or that prevent the multiplication of microorganisms. And this conjunctiva, it acts by splitting certain polysaccharides or breaking off certain polysaccharides of the cell wall of non-pathogenic bacteria, and that's why in this way that conjunctiva also plays the important role in the defense mechanism or in the resistance power. Then urine also, that is the flushing action of urine, it removes the bacteria from the urethra. Then spermine as well as zinc present in the sperm, they has the antimicrobial or antibacterial activity. At the same time, acidity or acidic nature of the adult vagina in case of females, so they does not allow the growth of pathogens as well as microorganisms there in the vagina. And that's why that acidic nature of the vagina plays the important role in the defense mechanism or the development of resistance power. Okay, so ये इस तरह से अलग अलग epithelial surfaces है जिसकी वजह से हमारे body में वहां पर resistance power develop होता है, या फिर वो automatically या naturally होता है ये. तो इसे मतलब ऐसी कुछ जरूरत नहीं कि चलो या फिर कुछ medicines लेनी पड़ती है, फिर बाद में वहां पे lacrimal glands का secretion हो जाएगा, and then enzyme का lysozyme का secretion हो जाएगा, और फिर वो lysozyme bacteria को kill करेगा. तो इस तरह की कोई जरूरत वहां पे नहीं पड़ती. सो दैट्स व्हाई दैट इज द इम्पोर्टेंट पार्ट हियर, एंड नेचुरल इम्यूनिटी. उसके बाद जो हमारे ब्लड या टिश्यूज में कुछ एंटीबैक्टीरियल सब्सटेंसेस है विच आर नेचुरली प्रेजेंट, एंड दीज सब्सटेंसेस विच आर नेचुरली प्रेजेंट इन आवर ब्लड और टिश्यूज, दे हैव द एंटी माइक्रोबियल एक्टिविटी. दैट मीन्स दे इनहिबिट द ग्रोथ ऑफ माइक्रो ऑर्गेनिजम्स और दे किल्स द माइक्रो ऑर्गेनिजम्स, एंड दैट इंक्लूड्स वन इज द बीटा लाइसिन विच इज अ थर्मोस्टेबल substance active against the anthrax bacilli, that is called as the bacillus anthracis. Okay, then basic polypeptides present in our blood, for example leukins, which are secreted by the or produced by the leukocytes, as well as plaquins, which are secreted or produced by the platelets. So they also have the important role in the development, or they have the antimicrobial properties. Then lactic acid present in the muscles tissues as well as in the inflammatory zones where that inflammation occurs. So there is a formation of that lactic acids, and that lactic acid has the antimicrobial properties. Then lactoperoxidase enzyme, which is present in the milk, so that can be it has the antimicrobial properties. And interferons, which are produced in response to particular viral infections, so that interferons, they are antiviral in nature. Okay, तो इस तरह से ये अलग अलग substances है, antimicrobial substances है. उसके बाद है that is microbial antagonism. So what is this microbial antagonism? So all of you know that there is a normal flora or natural flora is present in or on our body, and this natural flora of microorganisms, they compete with the pathogens or other microorganisms for nutrients as well as for habitat on our body, in or on our
body. So there is a antagonism will take place, and sometimes these micro pathogens or that natural flora of our body, it dominate over the pathogenic bacteria or microorganisms. So that bacteria or that microorganism, they get killed or they get inhibited, and that's why there are less chances of infection from this pathogenic bacteria. Then alternation in the bacterial flora. So these changes or alteration in bacterial flora or natural flora, it leads to the invasion by extraneous microbes. And that is followed by the oral antibiotics or some serious diseases, for example, staphylococcal or the clostridial infections. तो ये इस तरह से अलग अलग फैक्टर्स या फिर माइक्रोबियल एंटागोनिज्म है. उसके बाद के जो फैक्टर्स है हमारे बॉडी में विच प्लेज द वेरी इंपॉर्टेंट रोल इन द इननेट इम्यूनिटी और नेचुरल इम्यूनिटी, दैट आर नथिंग बट द डिफरेंट टाइप्स ऑफ सेल्स. सो दीज सेल्स आर मेनली इन्वॉल्व इन द इम्यून सिस्टम, दैट्स वाई दीज सेल्स आर कॉल्ड एज इम्यून सेल्स. उसे हम क्या कहेंगे, इम्यून सेल्स कहेंगे. ओके तो उसमें फैगोसाइटिक सेल्स है, नेचुरल किलर सेल्स है, उसके बाद अलग अलग प्रकार के फैगोसाइटिक सेल्स वहां पे आ जाएंगे, या फिर अलग अलग प्रकार के ल्यूकोसाइट्स या लिम्फोसाइट्स वहां पे आ सकते आएंगे, जो कि हमारे बॉडी में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं